पेट की गुड़गुड़ को खत्म करने के लिए कुछ रेमेडीज जो हैं वो मैं आपसे भी शेयर करती हूँ। लेकिन पेट के अंदर ये होने वाली गुड़गुड़ जो है वो बेसिकली आपके स्टमक के अंदर होने वाली पेरिस्टालसिस मूवमेंट की वजह से है। ओरिजिनली अल्लाह ताला ने निजाम बनाया है जिसकी वजह से ये पेट की गुड़गुड़ होती है, लेकिन ये आपको जो बहुत ज्यादा आवाजों वाली गुड़गुड़ है सिर्फ उन लोगों की होती है जो कि अपने खानों में बहुत ज्यादा गैप्स देते हैं। इसलिए हमेशा कोशिश करें कि फ्रीक्वेंट मील्स दिन में 6 दफा खाएं, 8 दफा खाएं, लेकिन थोड़ा थोड़ा खाएं और अपने मैदे को कभी भी खाली ना रखें। दूसरे नंबर पे जो चीज आप करेंगे वो ये है कि पेट की गुड़गुड़ से निजात पाने के लिए आप थोड़ा सा पहाड़ी पुदीना और अजवाइन और थोड़ा सा अनारदाना, ये बराबर मिकदार में इसका पाउडर बना के अपने पास रख लें और आपने निहार मुंह इसका 1 चम्मच जो है वो नीम गर्म पानी के साथ इस्तेमाल कर लेना है।